अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि क्लच बेरिंग जब आवाज़ करे तो क्या उसको चेंज करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो देखें, ये बेरिंग आवाज़ कर रहा तो गाड़ी चलाइए, उसके बाद तो फिंगर प्लेट जो है वो ख़राब हो गई है, टूट गई है, और बेरिंग तो टूटना ही था। अब ये फ्लाई व्हील को टूल लगेगा, इसका जो बैलेंस हो वो सेट होगा, उसके बाद फिंगर प्लेट जो वो नहीं डलेगी, क्लच बेरिंग भी नया डलेगा। तो देखते हैं, आपके सामने सब कुछ हो रहा है। इस तरह इसको खराद मशीन से सेट करना है। ये इसका सेटिंग होगी, पहले इसका जो है लेवल सीधा करना पड़ेगा, उसके बाद जो है टूल लगेगा इसको। तो फ्लाई व्हील अब लेवल पे आ गया है, तो इसको टूल लगाना शुरू कर दिया। आप देखिए सब, ये पूरे जो है ना फ्लाई व्हील को इस तरह से टूल लगेगा, और जहाँ से भी ये डाउन होगा या अप होगा वो पूरा एक लेवल बन जाएगा इसका। ये देखें, पूरे फ्लाई व्हील को अब टूल लग गया है। तो थोड़ा सा ना एक जगह से वो जो है मिस कर रहा है, क्योंकि वहाँ पे फ्लाई व्हील डाउन है, तो हम इसको ज़्यादा नहीं डाउन करेंगे। उसके बाद क्योंकि फ्लाई व्हील नहीं डालना पड़ेगा। अब जो ये बोल्टों वाली साइड है ना, इस पे टूल लगेगा। थोड़ा सा ये भी डाउन करना पड़ेगा ताकि उसका प्रेशर जो है पूरा रहे। साइडों पे भी टूल लग गया। अब इसको बिठा के चेक करेंगे इसका प्रेशर कितना आ रहा है, कितना यानी कि इसमें वक्फा आ रहा है। थोड़ा सा और डाउन करना पड़ेगा, साइडों से टूल को ना लगाना पड़ेगा बोल्ट वाली जगह पे। अभी प्रेशर कम है, क्लच प्लेट स्लिप मारेगी। तो और थोड़ा सा लगाते हैं टूल, फिर चेक करते हैं। ये मुकम्मल हो गया। अब बिठा के देखते हैं इसमें कितना प्रेशर है, ज़्यादा है या पूरा है, सही है। ये देखें, ये इतना प्रेशर है, ये सही है। अब इसको अब बोल्ट लगा के चेक करेंगे क्लच प्लेट दबाने पे फ्री होती है या नहीं होती। बोल्ट लगा के फुल टाइट करके फिर चेक करेंगे। अगर क्लच प्लेट फ्री होगी इसको दबाने से तो फिर ये ठीक है। अगर फ्री नहीं हुई तो ये प्रेशर इसका ज़्यादा होगा, क्लच काम नहीं करेगा। तो चेक कर रहे हैं इसका क्लच फ्री होती है कि नहीं क्लच प्लेट। तो सही लग रहा है मेरे हिसाब से। तो अभी देखते हैं मज़ीद निकाल के। जी हाँ, ये ठीक है। अब इसका क्लच जो है प्रॉपर काम कर रहा है, क्लच प्लेट फ्री हो रही है। तो अब खोल लेंगे, ये ठीक हो गया।
अब हम खोलेंगे क्लच बेरिंग का जो चिमटा होता है ना, जो वर्क करता है, मूव करता है क्लच को, बेरिंग को, वो चिमटा भी ख़राब हो गया, उसको भी रिपेयर कराना पड़ेगा। क्योंकि क्लच बेरिंग अंदर से टूट गया था, तो ये इसका जो चिमटा है वो भी ख़राब हो गया, डैमेज हो गया, उसको भी रिपेयर करना पड़ेगा। नया मिलता है तो नया डाल लें, वरना इसको रिपेयर भी करा लें, रिपेयर भी हो जाता है। गियर खोल रहे हैं अब। गियर खोल के इसका जो है क्लच का चिमटा वो निकालेंगे, उसको भी रिपेयर करेंगे। ये इस तरह से पेचकस की मदद से ऊपर वाला टापा उठा लेना है, आराम से प्यार से उठा लेना है टापा। उसके बाद जो है वो लीवर निकाल लेना है। ये रहा, ये क्लच का लीवर है, ये रिपेयर होगा अब। ये देखें, ये सारा डैमेज हो गया, देखें। क्लच का चिमटा जो है वो रिपेयर हो रहा है। इस तरह से इसको रिपेयर करवा लेना है किसी खाद वाले से, लेथ वाले से, ये रिपेयर हो जाता है। तो जनाब, ये जो चिमटा है वो भी रिपेयर हो गया क्लच बेरिंग का। तो अब हम इसको जो है फिट करेंगे गियर के अंदर, गियर बॉक्स को दोबारा फिट करेंगे। तो गियर बॉक्स को जो साइड हैं वो अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है, उसको सिलिकॉन लगा के अच्छी तरह। तो गियर बॉक्स की सब गरारियाँ बिठा लेनी है, चिमटा भी बिठा लेना है। और याद रहे कि जो इसकी रिवर्स वाली गरारी होती है वो हाथ से बिठानी पड़ती है। जब ऊपर वाला टापा आप लगाएंगे तब वो गरारी बिठानी होती है। अगर गरारी नहीं बिठाएंगे तो आपका गियर नहीं लगेगा रिवर्स वाला। ये इस तरह ग्रीस भी अच्छी तरह लगा लेनी है चिमटे में। ये टॉप गरारी रख दी, ये इसका गियर का गुच्छा रख दिया। तो इसको चेक करेंगे इसके लॉक पूरे बैठ गए या नहीं बेरिंग के। तो देखें, ये बेरिंग के लॉक भी अच्छी तरह बैठ गए हैं, ये फ्री घूम रहा है। ये जहाँ पे हाथ है ना, यहाँ पे गरारी होती है रिवर्स गियर की, ये इसको जो है चिमटे के अंदर बिठानी होती है। अच्छी तरह बिठा लेना, और ऊपर से इस तरह थोड़ा सा चोट के साथ बिठा लें और बोल्ट लगा के टाइट कर दें। और अंदर वाली जो चिलम है वो भी लगा लेना, उसमें सील भी नहीं डाल देना और चिलम बिठा देना। उसके बाद बोल्ट सारे टाइट कर देने। तो गियर भी मुकम्मल हो गया और क्लच प्लेट का काम भी हो गया। तो अब जो है हम इसको गाड़ी के साथ फिट करेंगे। तो दोस्तों देखें, एक छोटी सी गफलत के साथ देखें कितना नुकसान होता है। तो जब भी गाड़ी का बैरिंग आवाज़ करे तो लाजमी उसको चेंज करवा लिया करें, क्योंकि ये छोटा सा काम होता है, इसमें ज़्यादा खर्चा हो जाता है बाद में अगर ये नुकसान बढ़ जाए तो।